हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं आई हूँ हारवोलिम वाटरफॉल देखने। जगह का नाम है हारवोलिम वाटरफॉल है। बारिश के टाइम में ज़्यादा होता है। अभी ये देखिए, उधर वाटरफॉल दिख रहा है। मैं ही सिर्फ पे आई हूँ, बच्चे सबको नहीं लाई हूँ। बच्चे सब घर में हैं। दूर है, करीब पौने घंटा लग गया आने में। इधर आती नहीं, मैं मार्केट गई थी, मार्केट से डायरेक्ट इधर ही आई। ये देखिए, ये टूरिस्ट प्लेस है। टूरिस्ट सब आते हैं इधर वाटरफॉल देखने के लिए। देखिए, ये नीचे आने का जाने का वो सीढ़ी है वो। अभी तो चारों तरफ हरा भरा दिख रहा है, क्योंकि अभी बारिश है ना, इसीलिए। अभी बारिश कम हुआ, धूप भी करते हैं, लेकिन कभी कभी बारिश भी हो रहे हैं। पूरी तरह सही तरीक़े से गया नहीं है आज, लेकिन धूप भी है और बारिश भी होने वाला था कि उधर बहुत बादल तक लगा, लेकिन बारिश होने से चल गया, नहीं हुआ बारिश। ये देखिए वाटरफॉल। मैं बाद में नहीं सुनने जाती हूँ, ऐसे कितना खूबसूरत दिख रहा है। क्योंकि यहाँ पे शोर बहुत ज़्यादा है इधर, की बात नहीं कर सकती। बहुत ज़्यादा शोर है इधर। वाटरफॉल गिरते हैं तो झरना पानी बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं, और पानी जब नीचे गिरे तो उसका फुहारा वगैरह दूर दूर तक जाता है। वहाँ पे खड़ी हूँ तो लगता है कि बदन में हल्का हल्का बारिश नहीं होता, वैसे वैसे ही हो रहा है। देखिए, इधर है भी था, 4 5 6 आदमी था, ज़्यादा सब नहीं थे टूरिस्ट सब। क्यों लेट हुआ था ना, सवेरे जाती तो आदमी सब आता है, और इसमें नहाने के लिए भी आते हैं। यहाँ पे नहीं, वो थोड़ा सा दूर है, उधर जाके नहाते हैं। यही वाटरफॉल का पानी ही रहता है, नहाते हैं जाके। देखिए, पहाड़ से आता है पानी। अभी ऐसा है, बारिश ज़्यादा होता है ना, तो और ज़्यादा वाटरफॉल देखने में ज़्यादा सुंदर लगता है। मैं ज़्यादा बारिश नहीं सुनी, क्योंकि बहुत ज़्यादा आवाज़ से मेरा आवाज़ सुनने में भी नहीं अच्छा है। कितना गहरा है। ऊपर से नीचे देखिए, कितना डरावना भी लगता है, खूबसूरत के साथ साथ डरावना भी है। और है वहीं पे 55 मीटर वेट है। लंबा आया रोड से सबसे ज़्यादा जंगल ही नज़र आते हैं। गोवा में जंगल ही ज़्यादा है। कितना खूबसूरत दिख रहा है। देखिए कितना विशाल पहाड़, बहुत ही खूबसूरत दिखता है। ये सब वाटरफॉल का पानी गिर जाते हैं, सब ये देखिए, अब मैं जा रही हूँ नीचे। नीचे ज़्यादा और ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है। अभी जा ही रही हूँ नीचे, अभी गई नहीं हूँ। बारिश के टाइम में आते हैं, जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है ना,
मैं सिर्फ ऐसे ही शूट की हूँ क्योंकि पहले भी बोली थी आवाज़ नहीं आते, बहुत ज़्यादा शोर होते हैं। और पूरा जो ये सब देख रहे हैं तो पूरा गीला गीला है, मेरे ऊपर भी पानी का फुहारा उतना दूर से आ रहे हैं। कितना दूर है, दूर से मेरे बदन पे भी आ रहे हैं, आपको नहीं दिखता होगा लेकिन मेरे बदन पे आ रहा है उधर पानी का फुहारा। ये देखिए, अब इधर से दिखाती हूँ, कितना खूबसूरत लग रहा है। कि मैं बात कर रही हूँ, आवाज़ बहुत स्लो आते होंगे। तो मैं आई थी वाटर पर, आवाज़ इतना आवाज़ नहीं, कि आवाज़ ही बहुत ज़्यादा है कि तो आवाज़ आते ही नहीं है। जो वाटरफॉल का पानी झरने का और नीचे का पानी गिरता है उसके वजह से आवाज़ बहुत ज़्यादा है। ज़्यादा हल्ला करके चिल्ला करके बोलेगा, आवाज़ ही नहीं है। और मैं जा रही हूँ उधर नीचे, वाटरफॉल का पानी जो जाते हैं नीचे उधर ही जा रही हूँ। ये मंदिर है उधर साइड में, देख रहे हैं ये सब मंदिर, उधर घर सब भी है लेकिन ये मंदिर है। ये मंदिर का हॉल है, इसमें नाटक उटक ऐसा ही कुछ होते हैं, हमको ज़्यादा जानकारी नहीं है इसका। हमको लगता है ये नाटक सब होते हैं इसमें, लेकिन ये बन रहा न्यू, नीचे में सीढ़ी उरी सब कुछ अभी बन रहा है ऊपर में, लेकिन नाटक भी होते हैं। और ये मंदिर का कुछ फंक्शन होता, कुछ तो होता होगा तो करते होंगे, हमको ज़्यादा जानकारी नहीं है। ये है वाटरफॉल का पानी जो आते हैं इधर साइड का है, ये देखिए इसी में आदमी सब जो भी आते हैं नहाते हैं। क्यों वाटरफॉल जहाँ पे ये वाटरफॉल होता है उधर ऊपर से नीचे पानी गिरता है, उधर नहा नहीं सकता है कि नीचे में बहुत बड़ा गहरा गड्ढा है। इधर सब आदमी सब आके नहाते, बच्चे सब। अभी नहीं, सब शाम को चले गए ना, नहीं तो नहाते इधर। जब भी आई थी तभी आदमी सब जा रहे थे नहा के। देखिए उधर से हो गया, अभी मैं जा रही हूँ फिर से उधर ही वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। ये सीढ़ी पे चढ़ने में तो पैर तो खैर बहुत ज़्यादा दर्द करता, तो बहुत ही बहुत ज़्यादा दर्द करता। उतरने को टेंशन नहीं होता, ऊपर से नीचे आ जाओ, लेकिन नीचे से ऊपर जाने में चढ़ने में बहुत ज़्यादा पैर दर्द करता है, तो पैर काम ही नहीं करता है। अभी जाने का टाइम में हम लोग को मालूम पड़ेगा कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। ये देखिए यहाँ से कितना खूबसूरत दिख रहा है वाटरफॉल। बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। सोचे थे सवेरे जाएंगे तो बैठ जाएंगे, इधर ही बैठेंगे थोड़ा देर, 1-2 घंटा। बैठने का भी जगह है, सब कुछ है, लेकिन गई ही लेट से तो 6:30 बजे बंद हो जाता है। 6:30 बजे के बाद तो खुलता नहीं है, 6:30 बजे के बाद बंद होता है, अलाउ नहीं है। और क्या हुआ, मेरा ब्लूटूथ भी और रुमाल भी खो गया। ब्लूटूथ और मेरा रुमाल है नहीं, यही फ़ोटो निकालने में ही मेरा ब्लूटूथ रुमाल गिरा है। जाने के टाइम में फ़ोटो क्लिक कर रही थी और मेरा ब्लूटूथ रुमाल का ध्यान। हम लोग जा रहे हैं अभी घर, शाम हो गए, इधर कोई नहीं है। शाम होते रहती रुकती नहीं कोई भी, दिखा अंधेरा भी नहीं दिख रहा। मेरा मोबाइल भी जाने वाला है, बैटरी ख़त्म हो गया, चार्ज नहीं था ना, फुल चार्ज करके लेके आती थी ना, मोबाइल भी जाने वाला है। आई थी लेट से इधर में, करीब 6:45 बजे करीब, आने में 1.25 घंटा लगा। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, बाय, अल्लाह हाफिज़।